आखिर क्यों ये पक्षी अपनी फीमेल पार्टनर को कैद कर देता है? दरअसल इस पक्षी का नाम हॉर्नबिल है। जब हॉर्नबिल प्रजाति का जोड़ा अंडे देने की जगह ढूंढ रहा होता है तो फीमेल पक्षी किसी पेड़ के छेद के अंदर चली जाती है और फिर पार्टनर छेद को बंद करके छोटा कर देता है ताकि अंडे सुरक्षित रहे, और तब तक फीमेल उसके अंदर रहती है जब तक बच्चे बड़े ना हो जाएं, और इतने समय तक मेल पार्टनर खाना ढूंढकर उस छेद से फैमिली को खिलाता है, और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माँ दीवार तोड़कर पूरी फैमिली के साथ उड़ जाती है।